अरे था गाड़ी हमारी देखिए धुलने के बाद चमाचम हो गई। अभी पॉलिश लगाई दे तो उठना चल हीरोइन बन जाएगी। हाँ, इतना हीरोइन न बनाई जाए कि फिर दिक्कत हो लागे। बड़ा देसी घी है निकाल लाग, उतना महंगा है देसी घी। इतना हाँ वीडियो बना ही ली अपने गाड़ी के। ये देखिए धुलने के बाद गाड़ी हमारी एकदम नई हनाहन चमाचम। हाँ पाँच बैठे वाले ना हो जाना राजा, स्कूल में है तो मानो खड़ा ही रहा है। खोल की ग्रीस में तेल दे रहे यार, तेल कही थी हुआ वो ग्रीस पहले सफाई हो बदला ही लायक तो नहीं है का चलो। जब हम करे रहे कुछ कम ऊपर आ रहा तब से बहुत बार तबाई के यार समझा ना। हाँ जी और रहन हाँ तो हम कल मई माई करे रहा मई में। हाँ मई माई की झूँ नहीं गुरु जी मई में आए। हाँ मई में जब स्कूल बंद होने वाली रही। हाँ तभी तो करे रहे। तो इधर मई चल गया मतलब मई के छोड़ दा। जून जुलाई जूनों में बंद ही रहा, जुलाई अगस्त 2 महीना भा। जून में वही 10 दिन खुला है, उसके बाद तो बंद ही रहा। हम कहन राजा कहा था हमसे सर्विस नहीं कराते, तो हम कहन आज करा ली राजा इसे। एकदम सर्विस ऐसा कर दा कि पानी जैसे चले लागे। चले गुरुजी जैसे पहले चलते रहे उससे दुगना चले। पानी जैसे एकदम हनाहन भाग गई है। इतना पंखा नहीं लगाया का राजा? अरे महाराज तू कैसे रहा था वहाँ? ऐसे जीवन कट रहा है गर्मी में माने तू मारा ग्राहकों को मारा। फिर वो आवे कि बैठे तनी हवा ले, गाड़ी बन रही है। पंखा वही आ जाए 10-15 दिन में लगावा यार पंखा। हमारे बीच आ जाई थी बैठे लगाए थे गुरु जी। पंखा जरूरी बा लगा दी, गर्मी बहुत पड़ा थी, पंखा एक लगा ला। घरवा तुहार कौन ठैया है? अच्छा ये सामने सब लगे नहीं यार। कितना समय लागे? 1 घंटा। चाइनीज पैकेट हमारा सही है। हाँ बस चले एक सर्विस सब चले। हाँ परेशान ना हो बस चले। बीच में पैसा आ जाए गुरुजी ने टायर बदलवाई है।
हाँ यार इसमें बहुत कोताही चल रही है समझ में। थोड़ा पैसा वैसा हो जाए तो टायर बदलवा दी। सैलरी नहीं आई का गुरुजी? नहीं यार वह तो दिक्कत ही है। हम सोचन तू सवेरे हमको छोड़ देता है तो जितनी तू रहे दुकानिया पर जात रहे तो उसके बाद ले उसका गाड़ी बनाए रहता है। गुरुजी आप सही कहा था। अब देखा था एक जने छोड़ा था एक जने लपटिया था एक जने छोड़ा था एक जने आवत है। तो फिर यही सोच रहे हैं कि यार यहीं से यही सोच के चले रहे घरे से देर हमसे ना चलवा तो मुलाकात हुई है। ऐसे हवेली में खड़ी करे बुलावा नंबर 1 में। एक नंबर में टायर लागत हारन बाजार से हारन काम न करे बंद करे नंबर 1 में चला। वो अपन बजावा तब काम करी। वो कहाँ गए गुरुजी जी शराब पिए थे? अरे यार चला गया हरियाणा तो आवत रहे ना खूब तुमसे। यहाँ पिए हुए ना पी के कहीं से और आवा। हाँ मस्त बैठा रहा। हाँ जब समय हो जाए आपसे चल रही है कहाँ राजा भाई जा रहे हैं उनका ठीक है। हाँ तो वहाँ दरबार होत रही है। आदमी बढ़िया रहे। हाँ हाँ नंबर 1 भले नशा करे कहो केहू अंड बंड नहीं बकत रहे। हाँ तो सेका ही आदत खराब रही जो पिए वाली। हाँ यह कि पिए वाली आदत जेकर पड़ जा तो छूटत नहीं जाना राजा के हो पिए वाली आदत पड़ गई तो करना छूटी। हम अंड बंड काम नहीं था। अंड बंड आज तक केहू को नहीं बकती है। ठीक है हम आराम से बैठ जाए मेरे हवेली में। हरियाणा में प्राइवेट नौकरी करत है ना। हाँ। अपन ड्यूटी उटी लहाए हैं कहाँ वहीं चला गए हैं। अरे वही पीते वही बंद नहीं करे ना। तो पिए वाला सजा है दुनिया कोनो कोना में रहा है। तब मालूम हो जाए ना यहाँ अवधि बा। हाँ पीने वाला आदमी हमेशा पिएगा चाहे जहाँ रहे। गुरु जी जितना कमरा बना था ना हाँ सबके रेट हाई होता हाई। हाँ हाँ